आज हमारी प्यारी सी साक्षी जी का बर्थडे है और उनका वेलकम हमारे बच्चों ने बड़े ही प्यार के साथ किया। साक्षी जी हमारे बच्चों के लिए वो हर एक चीज़ खाने में लाई थी जो कि हमारे बच्चों के लिए हेल्दी है और उन्हें पसंद है। फिर साक्षी जी ने केक कट किया, हमारे साथ बर्थडे बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया। आज इन बच्चों को देख कर के ऐसा लग रहा था जैसे कि ये खुद साक्षी जी के लिए प्रार्थना कर रहे हो भगवान से कि हे भगवान, इनके बाद इनके जीवन में सब कुछ अच्छा हो। क्योंकि इन बेजुबानों के साथ आप जानते हो कुछ बहुत कम ही लोग इनको खुशियाँ देना चाहते हैं, बाकी लोग तो इनके साथ गलत ही करते हैं। तो अगर आप भी अपना बर्थडे इतने ही प्यार और आशीर्वाद के साथ सेलिब्रेट करना चाहते हैं या अपने किसी स्पेशल वन का स्पेशल डे सेलिब्रेट करना चाहते हैं, तो आइए हमारे बच्चों के साथ सेलिब्रेट करिए।